हेलो एलकेजी स्टूडेंट, कल मैंने आपको वो वाली क्या ये भाग करवाया था। ये 5 लाइंस दी थी यहाँ तक रीड करने के लिए। अब मैं आपको लॉन्ग साउंड वाला यहाँ से लेकर यहाँ तक करवा रही हूँ। ये आपने रीड करना है। ओके। BEEP बीप, BEEP बीप, DEEP डीप, DEEP डीप, JEEP जीप, JEEP जीप, PEEP पीप, PEEP पीप, WEEP वीप, WEEP वीप, DEED डीड, DEED डीड, FEED फीड, FEED फीड, NEED नीड, NEED नीड, SEED सीड, SEED सीड, WEED वीड, WEED वीड, FEEL फील, FEEL फील, HEEL हील, HEEL हील, KEEL कील, KEEL कील, PEEL पील, PEEL पील, REEL रील, REEL रील, MWT मीट, MWT मीट, FWT फीट, FWT फीट, SWK सीक, SWK सीक, WWK वीक, WWK वीक, MWK मीक, MWK मीक, SLEEP sleep, SLEEP sleep, STREET street, STREET street, SWEEP sweep, SWEEP sweep, SHEEP sheep, SHEEP sheep, TEETH teeth, TEETH teeth। यहाँ तक आपने रीड करना है, यहाँ से लेकर यहाँ तक। ओके स्टूडेंट, आपने लॉन्ग साउंड वाले वर्ड पढ़ने हैं, अच्छी तरह रीड करने हैं। ओके स्टूडेंट, टुडे योर रीडिंग वर्क। फिर मैं कल आपको ये पहरा दूंगी, ये आपने रीड करना है। ओके स्टूडेंट, पेज नंबर 31।